आज मु पनीर भरी करी लंका चॉप करिबी। एभली भाव में छाणिकी देखी। लंका चॉप बनैबा पाई मु नेछि बड़ साइज रो लंका 7टी, बेसन 150 ग्राम छाणिबा पाई, धनिया पत्र पनीर रे दबा पाई, जीरा गुंड रखिछि पनीर रे दबा पाई, सोडा रखिछि बेसन रे दबा पाई। एबे आमे लंका को काटी करी मझिरु तार मंजी जाक सब बाहर कर देबा। एभली भाव में आमे सबु लंकार मंजी को काढ़ी देबा। देखंतु मु सबु लंकार मंजी को काढ़ी देली। धनिया पत्र डेम्फ गुड़ा को सब बाहर कर देबा। धनिया पत्र को मु छोट छोट करी काटी देली। पनीर को ग्रेट कर देबा। स्वाद अनुसार लुण दे देबा। एथिरे घरे करिथिबा जीरा धनिया लंका गुंड मु आपण माननको बते सारिछि। एई गुंड टिके मध्य एथिरे दे देबा। सब को मिक्स करि देबा। आपण माने जदि चाहिबे एथिरे प्याज मध्य ऐड करि पारिबे। मु करूनी। वर्तमान बेसन को पेस्ट भलिया करी गुली देबा। सोडा टिके देबा अल्प। बेसन रे जतकी दरकार लुण दे देबा स्वाद अनुसार। अल्प अल्प करी पानी दे गुलीबा। एभली भाव में बेसन को गुलिबे। एमती बहलिया करी बेसन को गुलिले लंका रे भल भाव में लागी रहिबो। कढ़ी बसे देथिली गरम हो गलानी। तेल को दे दबा। एथिरे ग्रेट करा हितबा पनीर को लंका रे भरी दबा। एमती पूरा फुल करी भरी दबा। तेल गरम हो गलानी। एबे आमे लंका को छाणीबा। भल भाव में बेसन रे बुड़ेई देबा।
ଏବେ ଗ୍ୟାସ୍କୁ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଆଞ୍ଚରେ କରିଦେବା। ଧୀରେ ଧୀରେ ହେବ। ଗୋଟେ ସାଇଡ୍ ହେଇଗଲାଣି, ଓଲଟେଇ ଦେବା। ମିଡ଼ିୟମ୍ ଆଞ୍ଚରେ ଧୀରେ ଧୀରେ ହେବାକୁ ଦେବେ। ଏବେ ଲଙ୍କା ଭଲ ଭାବରେ ଛାଣି ହେଇଗଲାଣି, କାଢ଼ିଦେବା। ବାକି ତକକୁ ଛାଣିଦେବା। ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇଟା ମଧ୍ୟ ଆମର ହେଇଗଲାଣି, କାଢ଼ିଦେବା। ଦେଖନ୍ତୁ, ମୁଁ ସବୁ ଲଙ୍କାକୁ ଛାଣିଦେଲି। ଏବେ ଏଥିରେ ରେଡ୍ ଚିଲି ପାଉଡ଼ର ଟିକେ ଛିଞ୍ଚିଦେବା, ଆଉ ମ୍ୟାଗି ମସଲା ଟିକେ ଛିଞ୍ଚିଦେବା। ଏହାକୁ ଥରେ ନିଶ୍ଚୟ ଟ୍ରାଏ କରନ୍ତୁ।